गाइस, आज मुझे बुध क्यों जाना पड़ा। सोचा था काम करके जल्दी वापस आ जाऊंगा, लेकिन मेरी किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। बुध पहुंचते ही सामने दही बड़ा का स्टॉल दिख गया। मेरा पेट बोला, भाई पहले मुझे सर्विस दे, बाकी दुनिया बाद में। मैं बोला, ठीक है बॉस, तुम जीत गए। एक प्लेट दही बड़ा प्लेट दिया, खा लिया। देखो भाई कैसे प्रियम नेशन व्लॉग बना रहा है। उसके बाद फुटबॉल रिपेयर करवाने गए। फिर पहुंच गए मोबाइल रिपेयर शॉप। रिपेयर वाले भैया ने जैसे ही मेरा फोन खोला, मेरी हार्ट बीट बंद हो गया। 5 मिनट बाद भैया बोले, हो गया। उसके बाद हॉस्टल आया, पेट को फिर से खाना खिलाया और दिन खत्म। कल फिर मिलते हैं एक न्यू व्लॉग के साथ।